तो ये आपका एक्चुअली मेन जो काम है वो किस तरीके से आप करते हो? मतलब मेरा सर ब्रीडिंग का काम है और ट्रेडिंग दोनों है। मतलब यहाँ पे जो है रियल ब्रीड का कुछ डीएनए जो है अभी भी बचा हुआ है जो कि अच्छा ग्रोथ बचा हुआ है, लेता लेकिन उसको क्या थोड़ा आपको मेहनत करनी पड़ेगी। अब क्या लगभग 90% सब जगह मिक्स हो गए, है। हैदराबादी अच्छा है, पतीरा है। अच्छा, तो तो रियल ब्रीड के लिए जो है अगर कोई बंदा रियल पे काम करना चाहता है जी, तो उसको भी अवेलेबल हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन थोड़ा टाइम लगेगा अच्छा आप उसको। अवेलेबल करा जी दोगे। जी। और उसके अलावा जो है सोजत रियल ब्रीड के अलावा जो है आजकल जो ट्रेंड चला है जो सोजत हैदराबादी हाँ, क्रॉस गुलाबी गुलाबी हाइब्रिड गुलाबी का टेंट। गुलाबी का, और आपके फार्म का भी माशाल्लाह नाम सोजत गुलाबी गोट, लगता है ये आपकी पहचान है। पहचान नहीं है तो भी चलो, सबका ट्रेंड वो माल जैसा देते वो अपना पहचान बन जाती है। जी जी जी।